हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। एक नए टॉपिक के साथ आज आपके सामने फिर से उपस्थित हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ग्रेलेंटस बीएम टैबलेट। ग्रेलेंटस सिरप भी आती है एंड ग्रेलेंटस का टैबलेट भी आता है। तो इसी टैबलेट को रिव्यू करेंगे। बेसिकली ये कफ़ एंड कोल्ड में यूज़ होने वाली टैबलेट है एंड इसके बारे में डिटेल्स शेयर करेंगे। इसकी जो प्राइस है वो समथिंग अराउंड 18 रुपीज़ है। प्राइस ऑब्वियसली वेरी करता है, डिफ़र करता है। एंड एक स्ट्रिप में 10 टैबलेट आते हैं एंड ये एक प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है, यानी आपको डॉक्टर्स के एडवाइस पे ही प्रिस्क्राइब करवा के लेना है इस मेडिसिन को। ये मेडिसिन जो मैन्युफैक्चर करती है उस कंपनी का नाम है फ्रैंको इंडियन फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड। एंड इसमें कंपोजिशन देख लेते हैं इस मेडिसिन की। इस मेडिसिन में दो कंपोजिशन यूज़ हुआ है, टेरब्यूटालिन 2.5 mg एंड ब्रोम हेक्सिन 8 mg, यानी दो कॉम्बिनेशन को मिलके ये मेडिसिन बनी हुई है। एंड इसका जो यूज़ है इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन हम देखते हैं। ग्रिलिंटस बीएम टैबलेट इज़ अ कॉम्बिनेशन मेडिसिन यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ कफ। ठीक है, यानी बेसिकली ये कफ के ट्रीटमेंट में यूज़ होता है। इट थिन म्यूकस इन द नोज, विंड पाइप एंड लंग्स मेक इट ईजियर टू कफ आउट। ठीक है, तो सर्दी जुकाम खांसी पे कई बार कफ की समस्या हो जाती है। कफ हमारे बॉडी से बाहर नहीं निकल पाता, हम उसकी वजह से हमारा नाक जाम हो जाता है, हमें सांस लेने में दिक्कत होती है। ठीक है, हमारे सांस फूलने की भी आपको एक शिकायतें आने लगती हैं। तो ये सारी इसका जो काम है कि ये म्यूकस को पतला कर देता है और इसके बाद जो बलगम है आपका बाहर आने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। ठीक है, नहीं तो कई बार कफ जम जाता है। ठीक है, तो उसको आपको विंड पाइप में आपको वहाँ पे जम जाता है, लंग्स में आपका जम जाता है और नाक तो बंद हो ही जाता है। इसकी वजह से आपको सांस लेने में दिक्कत होती है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है बेसिकली। तो बेसिकली इसका काम है कि आपका यही जो सर्दी जुकाम खांसी में जो भी आपकी जो इससे रिलेटेड जो प्रॉब्लम है, जैसे आपका नाक का बहना या नाक बंद हो गया हो, छींकना, ठीक है, खांसी, ये सारी चीज़ों में इसको यूज़ किया जाता है इस टैबलेट को। अब इसके कंपोजिशन का वर्क देख लेते हैं। तो बेसिकली आपका इसका जो मेन काम है वो है कफ, ट्रीटमेंट ऑफ कफ, यानी कफ के ट्रीटमेंट में ये ज़्यादातर यूज़ होता है। ठीक है, और इसका कफ को थिन करके बाहर निकालना ही इसका मेन वर्क है। ठीक है, इसमें जो टर्बिटालिन एंड ब्रोमहेक्सिन दो कॉम्बिनेशन यूज़ हुए हैं। तो टर्बिटालिन इज़ अ ब्रोंक्योडायलेटर विच रिलैक्सेस मसल्स इन योर एयरवेज एंड वाइडन द एयरवेज, यानी इसका मतलब ये है कि जो टर्बिटालिन है ये एक ब्रोंक्योडायलेटर है। ठीक है, ब्रोंक्योडायलेटर्स का क्या काम है, मतलब ये ब्रोंक्योडायलेटर है तो ये एक मेडिसिन है। जो टर्बिटालिन है वो आपका लंग्स के मसल को रिलैक्स करता है। ठीक है, एंड ब्रोंकाई को भी रिलैक्स करेगा, थोड़ा सा उसका साइज है उसको वाइड करेगा। ठीक है, जिसके वजह से आपको जो ब्रीदिंग एक्सरसाइज, आपका जो ब्रीदिंग प्रोसेस है उसमें आपको थोड़ा रिलैक्स मिलेगा, यानी सांस लेने में आपको हल्की सी आसानी होगी। ठीक है, तो बेसिकली आपका जो लंग्स के मसल है, एयरवेज है, उनको वो रिलैक्स करेगा। ठीक है, जिसके वजह से आपका उस टाइम पे जो भी सांस लेने का जो भी प्रॉब्लम है या प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं पहुंचने का लंग्स तक जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व होगा। एंड ब्रोमहेक्सिन एक म्यूकोलाइटिक है विच थिन्स द एंड लूजन म्यूकस, यानी बेसिकली जो ब्रोमहेक्सिन है म्यूकस को काफ़ी ज़्यादा थिन करता है, पतला करता है और बाहर निकालने में उसको हेल्प करता है। तो ये था इसका यूज़। अब इस टैबलेट को कैसे लेना है, तो सबसे पहली बात, इस टैबलेट को आपको खाने के बाद ही लेना है। 2 टाइम आप इसको ले सकते हैं और डॉक्टर एडवाइस पे आप इसको 3 टाइम भी इसको ले सकते हैं। ठीक है, आप डोज इसका यही है, खाने के बाद 2 टाइम सुबह और रात, या फिर इसको 3 टाइम सुबह दोपहर और रात आपको लेना है। ठीक है, जैसा कि आपको सलाह मिले। एंड इसके बाद इसकी जो साइड इफ़ेक्ट्स भी कभी कभी हो सकती है, आपको हो सकता है कि स्वेटिंग की प्रॉब्लम हो, हेडेक हो जाए, नोज़िया हो जाए। ठीक है,
तो आपको पाल्पिटेशंस की प्रॉब्लम हो जाए, तो ये सारी चीज़ें अगर कोई प्रॉब्लम आपको आती है तो आपको डॉक्टर्स को तुरंत बताना चाहिए। और भी जो आपको पहले से जो भी समस्या हो, लाइक ब्लड प्रेशर है आपका या डायबिटीज़ है, तो आप इस मेडिसिन को यूज़ करने से पहले आप एक बार ज़रूर सलाह कर लें डॉक्टर से। तो ये था यूज़ ग्रिलिंटस BM टैबलेट का। होप यू लाइक द वीडियोज़, एंड इफ़ यू लाइक द वीडियोज़ प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई वीडियोज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।